गाइस ये है एज इट इज़ की अमेजोन से जो मैंने सप्लीमेंट लिया है। इसकी हम अनबॉक्सिंग पहले करेंगे, उसके बाद मैं इसका रिव्यू दूंगा। ये देख लिए मैंने अमेजोन से लिया था। अभी तक इसकी मैंने अनबॉक्सिंग नहीं की है, तो गाइस इसको मैं फटाफट खोल लेता हूँ। ये देखिए अभी पैकिंग है इसकी फुल, तो स्टिकर वगैरह मैंने निकाला नहीं है। ये 1 किलो का था, 1 किलो की पैकिंग मैंने लिया था मैंने। तो गाइस ये है हमारा सप्लीमेंट। देखिए आप लोगों ने, बहुत से लोगों ने अपने लिया होगा, तो देखिए सेम है क्या ये। तो गाइस दूसरी वीडियो में मैं इसका फुल रिव्यू भी दूंगा। इसमें सिर्फ इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा इसकी। अगर आप लोगों ने लिया है क्या ये सेम है क्या आपको जो मिला पैकेट। इसको खोलते हैं हम पहले। तो गाइस ये कुछ स्टिकर है। तो गाइस ये एज इट इज फ्रॉम द सोर्स नॉन फ्लेवर। एक तो गाइस ये है इसका न्यूट्रिशन प्रोफाइल, जो कि सर्विंग लिखी हुई है यहाँ पे। अमीनो एसिड प्रोफाइल है। मेड फ्रॉम यूएसए। एट्टी % प्रोटीन। गाइस अगर आपने इसको ख़रीदा है पहले से या ख़रीदने वाले हैं, तो आप इसकी जो भी पैकिंग है इसके साथ मैच कर सकते हैं। क्या आपको सेम मिल रहा है क्या, क्योंकि फेक का बहुत ऑप्शंस रहते हैं, जैसे कि फेक सप्लीमेंट के। और ज़्यादातर जितने भी इंटरनेशनल ब्रांड हैं सभी के फेक सप्लीमेंट बहुत बनते हैं। तो ये मैंने भी अमेजोन से ही ख़रीदा है और बहुत ही फास्ट डिलीवरी मुझे मिली है इसकी। तो गाइस इसका यूज़ लिखा हुआ है यहाँ पे। एक स्कूप लेना है आपने 30 ग्राम का, और 240 ml तक वाटर लेना है। उसके साथ आप उसको शेक करके ले सकते हैं। तो गाइस ये इसकी पूरी प्रोफाइल है। तो गाइस अभी ये सिर्फ इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हम लोग। इसका रिव्यू जो है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही दूंगा, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी होने वाली थी, इसलिए मैं इस वीडियो में रिव्यू नहीं दे सकता। गाइस ये इसके अंदर से कार्ड निकला है, जिस चीज़ में आप इसको ऐड कर सकते हैं। तो गाइस ये है हमारा सप्लीमेंट। इसका स्कूप इसके अंदर रहेगा, तो मुझे ढूंढना पड़ेगा इसके अंदर जाके। आजा यार किधर है। ये है इसका स्कूप, जो कि 30 ग्राम का है। यहाँ पे कंपनी का नाम लिखा हुआ है। तो गाइज ये थी इसकी अनबॉक्सिंग।
कलर देख लिया आपने पाउडर का, थोड़ा वाइट ब्राउन टाइप में आता है। तो गाइज ये थी इसकी अनबॉक्सिंग, इसका रिव्यू मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही दूंगा। और गाइज आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक और शेयर भी दबा दीजिए।